بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا. اچھا جی آج کا ہمارا جو لیسن ہے دیٹ از دا ٹینسز. ٹینسز میں ہم دیکھتے ہیں کہ ٹینسز ہوتے کیا ہیں, جس کو اردو میں ہم کہتے ہیں زمانے. لیٹ سی کہ واٹ آر دا ٹینسز. ٹینسز میں جو ہم کانٹینٹس پڑھنے جا رہے ہیں, سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ ٹینسز ہوتے کیا ہیں, پھر دوسری چیز ان کا ہم اس کی ہم کلاسیفیکیشن دیکھیں گے بیسڈ آن ٹائم فریم, پھر کلاسیفیکیشن اس کی دیکھیں گے بیسڈ آن اسپیکٹ, اور پھر ہم اس کی بلاک ڈائیگرام دیکھیں گے ٹینسز کی, کہ ٹینسز کی اگر ہم بلاک ڈائیگرامس بنائیں تو وہ کیا ہوتی ہے. اس کے بعد ہم اس کے لسٹ آف رولس دیکھتے ہیں, پھر ہم جو ہے ایٹ دا اینڈ ہم دیکھیں گے کہ پریزنٹ ٹینس کیا ہوتے ہیں, پاسٹ ٹینس کیا ہوتے ہیں, فیوچر ٹینس کیا ہوتے ہیں, اور پھر ہم اس کی لسٹ آف ایگزامپلس دیکھیں گے. انٹروڈکشن دیکھ لیتے ہیں کہ ٹینسز ہوتے کیا ہیں. دا ورڈ ٹینسز از ڈرائیو, سوری دا ورڈ ٹینس از دا لیٹن ورڈ ٹیمپس. ٹھیک ہے, ٹینس جو ہے اس کو ڈرائیو کیا ہے گیا ہے ایک لیٹن ورڈ سے جس کا نام ہے ٹیمپس, which means the time, اور ٹیمپس کا مطلب ہوتا ہے ٹائم. ٹھیک ہے, اردو میں ہم اس کو کہتے ہیں زمانے ٹینسز کو, اور ویسے اگر ہم اس کو جو اس کا ورڈ ڈرائیو کیا گیا وہ لیٹن سے ہے, جس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ زمانہ ہے, وقت ہے, ٹائم ہے. A verb indicates the time of an action, اور جو ورب اس میں یوز ہوا ہوتا ہے, جو فیل ہم استعمال کرتے ہیں اس ٹائم میں, اس سے پتہ چلتا ہے اس کے ایکشن کا, ایونٹ کا اور کنڈیشن کا. بائی چینجنگ اٹس فارم, اس ورب کی ہم ڈفرینٹ فارمز, آپ کو یاد ہوگا کہ ہم ورب کی تھری فارمز یاد کیا کرتے تھے, لائک بی, واز, بین, ایسی تھا, سٹ, سیٹ. تو کیا تھا, یہ ورب کی تھری فارمز تھی جو ہم یاد کیا کرتے تھے, اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہیں ٹو سالو دس ریڈل آف ٹینسز. ٹھیک ہے, اگر آپ کو زمان وربس نہیں آتے, وربس کی تھری فارمس نہیں آتی, تو پھر آپ پاسٹ, پریزنٹ اینڈ فیوچر ٹینس جو ہے اس کو ٹرانسلیٹ نہیں کر پاتے, اس کو جو ہے پروناؤنس نہیں کر پاتے. ظاہری بات ہے کہ اس کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ پہلی بات یہ کہ جو وقت ہے, فار ایگزامپل تھا کے لیے کیا یوز ہوگا, ہے کے لیے کیا یوز ہوگا, اور ہوگا کے لیے کیا یوز ہوگا. تو ایکچولی جب ہم اس کی چینج کر دیتے ہیں اس ورب کی فارم کو, تو وہ تھا بھی بن جاتا ہے, وہ ہے بھی بن جاتا ہے, اور وہ ہوگا بھی بنتا ہے. ٹھیک ہے, اسی کو ہم کہتے ہیں پریزنٹ اور پاسٹ اینڈ دین فیوچر. نیکسٹ اس پہ چلتے ہیں کہ یہ جو ٹینسز ہیں یہ بیس کرتے ہیں کس کے اوپر, ٹائم فریم کے اوپر. ٹھیک ہے, اس وقت کا, اس زمانے کا وہ بتاتے ہیں. تو یہ جو ورڈز ہیں, دا ورڈ ٹینسز مے بی کیٹیگرائزڈ اکارڈنگ ٹو دا ٹائم فریم, ان کو ٹائم فریم کے اکارڈنگ جو ہے وہ کیٹیگرائز کیا جاتا ہے, جس کو ہم کہتے ہیں یہ پریزنٹ ٹینس ہے, یہ پاسٹ ٹینس ہے, جس کو ہم پریزنٹ ٹینس فیل حال, پاسٹ ٹینس فیل جو ہے ماضی, ٹھیک ہے, جو ہو چکا تھا, اور فیوچر جو ہوگا, ٹھیک ہے, جو فیل مستقبل جسے ہم اردو میں بولتے ہیں, اور اگر انگلش میں بولیں تو پریزنٹ ٹینس, یعنی کہ جو پریزنٹ ہے, جو آج کا زمانہ ہے, پاسٹ ٹینس جو گزر چکا ہے زمانہ, فیوچر ٹینس جو ہونے والا ہے یا ہوگا. اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں کہ پریزنٹ ٹینس کیا ہوتے ہیں. جو ہمارا اس کورس کا جو مین جو آؤٹ لائن ہے وہ یہی ہے, ٹھیک ہے, کہ ان ٹینسز کو ہم نے سالو کرنا ہے, اور ہاؤ ٹو کوپ اپ ود دا ٹینسز. Present tense میں ہم دیکھتے ہیں کہ present tense کیا ہوتا ہے. Present tense expresses an unchanging, repeated or reoccurring action or situation that exists only now. ٹھیک ہے, present tense جو ہے وہ express کرتا ہے ایک unchanging, ایک repeated or reoccurring action کو, اور یا پھر situation کو جو کہ آج ہی ہوئی ہے, جو آج کا واقعہ ہے, جو جل ابھی ابھی ہوا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں یہ present tense ہے. ٹھیک ہے, جو اب ابھی ابھی ایگزسٹ کرتا ہے, جیسے میں نے حامد لکھتا ہے, حامد لکھ رہا ہے, میں نے لکھا ہے, میں لکھ رہی ہوں, تو یہ کیا ہے, یہ پریزنٹ ٹینس ہے. اٹ کین آلسو پریزنٹ اے وائڈ اسپریڈ ٹروتھ, اور یہ پریزنٹ ٹینس جو ہے وائڈ اسپریڈ ٹروتھ, لائک کوٹس جو ہیں اس کو بھی ہم پریزنٹ ٹینس ہی بولتے ہیں, جیسے ٹٹ فور ٹیٹ, جیسا کرو گے ویسا بھرو گے,
अंगूर खट्टे हैं, ठीक है, सांझ को आंच नहीं, ये सब क्या है, ये वाइड स्प्रेड ट्रुथ्स हैं, ये जितने भी कोट्स हैं ये सब प्रेजेंट टेंस में काउंट होती हैं, यानी कि फेल हाल में ये काउंट होती हैं। तो प्रेजेंट टेंस क्या हो गया, जो आज का एक्शन है, जो आज की सिचुएशन है, जब कोई यूनिवर्सल ट्रुथ है, यूनिवर्सल ट्रुथ जैसे टिट फॉर टैट, झूठ के पांव नहीं होते, ठीक है, सांच को आंच नहीं, ये सब क्या है, दीज आर प्रेजेंट टेंस, ठीक है, और जो आज अभी हो रहा है, हुआ है, होता है, वो प्रेजेंट टेंस होता है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं व्हाट इज द पास्ट टेंस, पास्ट टेंस क्या होता है, पास्ट टेंस एक्सप्रेसेस एन एक्शन और सिचुएशन दैट वाज स्टार्टेड एंड फिनिश्ड इन द पास्ट, ठीक है, पास्ट टेंस जो है उस एक एक्शन को कहते हैं, उस एक फेल को कहते हैं या सिचुएशन को कहते हैं जो कि स्टार्ट हुई थी और खत्म हो चुकी है इन द पास्ट, ठीक है, अभी खत्म हो चुकी, ठीक है। हामिद गया था, हामिद ने लिखा था, हामिद लिख रहा था, ठीक है, हामिद मतलब ये सारी चीजें क्या हैं, ये पास्ट का हिस्सा बन गई है, पहले जो है हामिद लिख रहा है, हामिद लिखता है, ये हमारे प्रेजेंट हो गए। अब हामिद लिख रहा था और हामिद लिखता था, ये हमारा पास्ट हो गया, यानी कि कभी माजी में ये बात हुई थी और जिसको आज मैं डिस्कस कर रही हूँ। उसके बाद फ्यूचर टेंस देख लेते हैं कि फ्यूचर टेंस क्या होता है। फ्यूचर टेंस एक्सप्रेसेस एन एक्शन और सिचुएशन दैट विल अकर इन फ्यूचर, जो मुस्तकबिल में होगा उसको हम फ्यूचर टेंस कहते हैं, जो कि अकर होगी इन फ्यूचर, जो फ्यूचर में जो काम होगा हम उसको कहते हैं कि ये फ्यूचर टेंस है। हामिद ने लिखा होगा, ठीक है, हामिद ने लिखा होगा, ठीक है, उसने किया होगा, ठीक है, तो ये जो क्या है, ये फ्यूचर है कि होगा, ठीक है, तो हामिद जाएगा, हामिद लिखेगा, ठीक है, हामिद लिख रहा होगा, तो ये सब क्या है, ये फ्यूचर टेंस है जो कि मुस्तकबिल से बिलोंग करते हैं। अब ये टेंसेस जो है ये बेस किस पे करते हैं, ये तो हमने बात कर ली थी, ये प्रेजेंट टेंस होता है, ये पास्ट टेंस होता है, ये फ्यूचर टेंस होता है। आगे इन्हीं टेंसेस को हम मजीद डिवाइड करते हैं इसके एस्पेक्ट्स पे, ये जितने भी टेंसेस है ना, चाहे वो प्रेजेंट है, पास्ट है एंड फ्यूचर है, वो बेस करते हैं एस्पेक्ट पे, ठीक है। आप लोगों ने कभी एस्पेक्ट के बारे में नहीं पढ़ा कि टेंसेस में कोई एस्पेक्ट की कोई चीज होती है। अब वो एस्पेक्ट क्या होते हैं, ये जो टेंसेस है ना, प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर, इनको फोर एस्पेक्ट्स में फर्दर डिवाइड किया जाता है। अब एस्पेक्ट्स क्या होते हैं, वर्ब टेंसेस में ऑल्सो बी कैटेगराइज्ड अकॉर्डिंग टू द एस्पेक्ट, इनको कैटेगराइज किया जाता है अकॉर्डिंग टू एस्पेक्ट, रेफर टू द नेचर ऑफ द एक्शन डिस्क्राइब्ड बाय द वर्ब, और ये रेफर करते हैं नेचर ऑफ द एक्शन जो कि डिस्क्राइब करते हैं वर्ब, ठीक है, यानी कि नेचर ऑफ एक्शन को डिस्क्राइब बाय द वर्ब, जो वर्ब बयान करता है वर्ब के थ्रू। कैसे, वर्ब अगर प्रेजेंट में लिखा हुआ है तो वो प्रेजेंट टेंस होगा, वर्ब पास्ट में है ईडी के साथ है तो हम उसको कहेंगे कि ये पास्ट है, ठीक है, वर्ब फ्यूचर में है तो हम कहेंगे ये फ्यूचर, तो ये डिस्क्राइब करता है एक्शन को। देयर आर फोर एस्पेक्ट, ठीक है, चार तरह के एस्पेक्ट्स होते हैं जिसमें टेंसेस को फर्दर आगे डिवाइड किया जाता है, इनडेफिनेट और सिंपल टेंस, कंटिन्यूअस और प्रोग्रेसिव, कंटिन्यूअस को ही प्रोग्रेसिव कहा जाता है, परफेक्ट और कंप्लीट टेंस, परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, ठीक है। आपने सुना होगा कि प्रेजेंट इनडेफिनेट टेंस और सिंपल प्रेजेंट टेंस, हामिद लिखता है, ये क्या है, इनडेफिनेट है या सिंपल टेंस। कंटिन्यूज और प्रोग्रेसिव, कंटिन्यूज होता है जो कंटिन्यू हो रहा है, हो रहा है ऐसे आपको पता होना चाहिए, अंदाजा हो जाना चाहिए कि कोई चीज अभी भी हो रही है, तो कंटिन्यूज और प्रोग्रेसिव, प्रोग्रेस जो भी अभी चल रहा है, प्रोग्रेस हो रहा है, ठीक है। तो हामिद लिख रहा है, ये जो है कंटिन्यूस टेंस हो गया प्रेजेंट का। परफेक्ट और कंप्लीट टेंस, वो काम जो हो चुका है, ठीक है, उसको हम कहते हैं कंप्लीट टेंस या परफेक्ट का, ठीक है, तो हम इसको कहते हैं प्रेजेंट परफेक्ट और प्रेजेंट कंप्लीट टेंस, यानी कि जो काम हो चुका है, हामिद जो है लिख चुका है यानी कि हामिद अब काम कर चुका है, तो इसके लिए क्या होता है, चुका है, चुके हैं और चुके हैं, ये इस्तेमाल होता है, तो इसको हम कहते हैं ये परफेक्ट और कंप्लीट टेंस। उसके बाद है
परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस, ठीक है, कि हामिद ने जो है फलाने वक्त में फलाने जमाने में ये काम कर चुका होगा, तो फिर हम इसको कहते हैं कि ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस है, जिसके अंदर हम सेंस और फॉर का भी इस्तेमाल करते हैं। अब अगर आपको इन टेंसेस के एस्पेक्ट्स की समझ आ जाए कि इनडेफिनेट टेंस ये एस्पेक्ट है ना, हम एस्पेक्ट्स पढ़ रहे हैं, यानी कि एस्पेक्ट इनडेफिनेट है, एस्पेक्ट कंटिन्यूज है, एंड एस्पेक्ट ही इसका परफेक्ट है, और एस्पेक्ट देन परफेक्ट कंटिन्यूज है। अब इसको देख लेते हैं कि क्या होता है इनडेफिनेट टेंस। द थ्री इनडेफिनेट टेंसेस और सिंपल टेंसेस डिस्क्राइब एन एक्शन बट डू नॉट स्टेट व्हाट एवर द एक्शन इज फिनिश्ड, ठीक है। ये इनडेफिनेट टेंस जो है ता है ती है ते है, ये थ्री इनडेफिनेट टेंसेस को शो करता है, यानी कि प्रेजेंट पास्ट और फ्यूचर को। और सिंपल टेंसेस को कैसे डिस्क्राइब करता है, जैसे कि सिंपल टेंसेस है डिस्क्राइब एन एक्शन बट डू नॉट स्टे व्हाट द एक्शन इज फिनिश्ड। जो सिंपल टेंस है वो ये तो बताता है कि हामिद काम करता है, लेकिन या हामिद काम कर रहा है, लेकिन इससे हमें ये पता नहीं चलता कि एक्शन जो है कंप्लीट हुआ भी है कि नहीं हुआ, ठीक है, इसको हम इनडेफिनेट टेंस कहते हैं। कंटिन्यूस टेंस में क्या होता है, द थ्री कंटिन्यूस टेंसेस इनकम्प्लीट टेंसेस और प्रोग्रेसिव टेंसेस डिस्क्राइब करते हैं अनफिनिश्ड एक्शन। इसमें भी एक्शन अनफिनिश्ड होता है, ठीक है, कि हामिद काम कर रहा है, ठीक है, अभी कर रहा है इसलिए काम पूरा नहीं है। परफेक्ट टेंस में काम कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। द थ्री कंप्लीट टेंसेस और परफेक्ट टेंसेस डिस्क्राइब अ फिनिश एक्शन, ये इसमें अब काम कंप्लीट हो जाता है, और परफेक्ट टेंसेस अ फिनिश एक्शन, ये एक फिनिश एक्शन होता है। उसके बाद हम देखते हैं कि परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस, परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस क्या होता है, टू कंबाइन द कंप्लीट टेंसेस एंड द इनकंप्लीट टेंस। इस कंप्लीट टेंसेस को जब हम इन अनकंप्लीट टेंसेस के साथ कंबाइन करते हैं टू डिस्क्राइब एन एक्शन व्हिच वाज इन प्रोग्रेस एंड देन फिनिश्ड, जो कि प्रोग्रेस में था और फिर खत्म भी हो गया, उसको हम कहते हैं परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस, ठीक है। दैट इज द डेफिनेशन कि हमने देखा कि पहले जो दो टेंसेस थे, दो एस्पेक्ट्स थे टेंसेस के, उसमें काम कंप्लीट नहीं होता, और जो थर्ड वन है इसमें काम कंप्लीट हो जाता है। और कंटिन्यूस टेंस क्या होता है परफेक्ट कंटिन्यूस में, जिसमें इन दो इनकंप्लीट टेंसेस को और कंप्लीट टेंस यानी कि परफेक्ट टेंस को कंबाइन किया जाता है, तो फिर एक परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस बनता है। अब देखते हैं आगे कि देयर आर 12 पॉसिबल वर्ब टेंसेस, 12 तरह के 12 पॉसिबल वर्ब टेंसेस होते हैं। वर्ब टेंसेस कौन कौन से होते हैं, नंबर वन प्रेजेंट, नंबर टू पास्ट और फ्यूचर, यही पढ़ा था, और ये तो हो गए टेंसेस। और इनके एस्पेक्ट्स क्या क्या हैं, प्रेजेंट के प्रेजेंट इंडेफिनिट, प्रेजेंट कंटिन्यूस, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस, ठीक है। अब हम वन बाय वन जब हमारा कल से लेसन स्टार्ट होगा हम इन्हीं को लेके आगे चलें। फिर पास्ट में हम देखते हैं पास्ट इंडेफिनिट, पास्ट कंटिन्यूस, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस, और फ्यूचर में हम देखते हैं फ्यूचर इंडेफिनिट, फ्यूचर कंटिन्यूस, फ्यूचर परफेक्ट एंड फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस। यहाँ भी हम देखते हैं कि लिस्ट है इन टेंसेस के रूल्स की, जो कि हम देखेंगे यहाँ पे। सबसे पहले सिंपल फॉर्म में क्या होता है, ठीक है, प्रेजेंट में हम देखते हैं कि फर्स्ट फॉर्म के साथ एस और ई एस लगता है। अब आप लोगों की यहीं से प्रैक्टिस स्टार्ट होगी, हम जब प्रेजेंट में स्टार्ट करेंगे तो हमने स्टार्ट क्या करना है, सबसे पहले हम देखेंगे एस और ई एस का इस्तेमाल, फिर हम प्रोग्रेसिव फॉर्म में आएंगे एम इस और आर प्लस आई एन जी का इस्तेमाल, जिसको हम प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस कहते हैं। फिर हम परफेक्ट फॉर्म डिस्कस करेंगे, दैट इज हैव हैज, और हैज हैव के साथ हमेशा थर्ड फॉर्म लगती है, ठीक है। और फिर परफेक्ट प्रोग्रेसिव के साथ हैज हैव बीन के साथ फर्स्ट फॉर्म प्लस आई एन जी, ठीक है। इसी तरह पास्ट है, इसमें सेकेंड फॉर्म लगती है, ईडी लगता है वर्ब के साथ, फिर प्रोग्रेसिव फॉर्म में वाज वर्ब प्लस आईएनजी लगता है, परफेक्ट फॉर्म में हैड प्लस थर्ड फॉर्म लगती है, और परफेक्ट प्रोग्रेसिव में हैड भी प्लस फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी लगता है। इसी तरह
फ्यूचर में विल और शैल के साथ फर्स्ट फॉर्म, विल बी के साथ फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, विल हैव के साथ थर्ड फॉर्म, विल हैव बीन प्लस फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी। आप लोगों ने इस चार्ट को देख के कंफ्यूज नहीं होना, एट द एंड जब हम अपने टेंसेस कंप्लीट करेंगे उस दिन मैं आपको ये चार्ट रिवाइज करवाऊंगी, फिर आपको ये बहुत अच्छा समझ आएगा, ठीक है। इसलिए इसको देख के बिल्कुल, ये दैट इज जस्ट एन आउटलाइन जिसके थ्रू आपको समझाया जा रहा है। नेक्स्ट उस पर चलते हैं, प्रेजेंट टेंस। प्रेजेंट टेंस जो है वो डिवाइड होता है प्रेजेंट एंड डेफिनेट टेंस में, प्रेजेंट कंटीन्यूअस टेंस में, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में, और देन प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस, ठीक है। ये फोर टेंसेस हैं जिसमें इसको डिवाइड किया जाता है। प्रेजेंट एंड डेफिनेट टेंस देख लें, द सिंपल प्रेजेंट इज यूज्ड टू डिस्क्राइब एन एक्शन, ठीक है। सिंपल प्रेजेंट जो है उसको यूज किया जाता है कि हम उसके थ्रू एक एक्शन डिवाइड डिस्क्राइब करते हैं, एन इवेंट और कंडीशन दैट इज अकरिंग इन द प्रेजेंट एट द मोमेंट ऑफ स्पीकिंग और राइटिंग, फॉर एग्जाम्पल आई प्ले या फिर शी प्लेस, ठीक है। हमने क्या कहा, एस और ई एस का इस्तेमाल करना है। फॉर एग्जाम्पल आई के साथ प्ले लगता है, ही और शी के साथ प्ले, मैं खेलता हूँ, ठीक है, शी प्लेस वो खेलती है। तो इसमें क्या है, इसमें जो है इस वक्त के ऊपर जो काम हो रहा है हम उसकी बात करते हैं। इसी तरह प्रेजेंट कंटिन्यूस में जो है हमने देखा कि इस एम आर के साथ आई एन जी लगता है। द प्रेजेंट कंटिन्यूस एम्फसाइज द कंटिन्यूइंग नेचर ऑफ एक्ट, इवेंट और कंडीशन, फॉर एग्जाम्पल आई एम प्लेइंग, ही शी इज प्लेइंग एंड दे आर प्लेइंग, ही और शी के साथ इज लगता है, आई एन जी लगता है, आई के साथ एम लगता है और आई एन जी लगता है और दे आर प्लेइंग। उसके बाद देखते हैं कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में क्या होता है। द प्रेजेंट परफेक्ट टेंस इज यूज्ड टू डिस्क्राइब द एक्शन दैट बिगेन इन द पास्ट एंड कंटिन्यूज इनटू द प्रेजेंट और हैज बीन कंप्लीटेड, ठीक है। परफेक्ट में क्या होता है कि कोई एक एक्शन होता है जो कि पास्ट में तो बिगेन हुआ है लेकिन कंटिन्यू हुआ है इनटू प्रेजेंट एंड हैज बीन कंप्लीटेड, और अभी अभी जो है वो कंप्लीट हो गया। जैसे आई हैव प्लेड, मैं खेल चुका हूँ, ठीक है, शी हैज प्लेड, वो खेल चुकी है, यानी कि माजी में तो हुआ है लेकिन माजी करीब अभी अभी कहीं कंप्लीट हुआ है ये टास्क, तो हम इसको कहते हैं परफेक्ट, यानी कि कंप्लीट हो चुका है। जो कंप्लीटेड टास्क है प्रेजेंट में जो हुआ है उसको हम कहते हैं कि ये अभी अभी प्रेजेंट परफेक्ट है या प्रेजेंट कंप्लीट टेंस। फिर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस, जिसको हमने कहा था कि ये कंबाइंड हो जाते हैं इसके अंदर इनकम्प्लीट टेंसेस और कंप्लीट टेंसेस, ठीक है। तो द प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस में क्या होता है, इज यूज्ड टू डिस्क्राइब एन एक्शन इवेंट और कंडीशन दैट हैज बिगन इन द पास्ट एंड कंटिन्यूज इनटू द प्रेजेंट, ठीक है। तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस जो है वो डिस्क्राइब करता है एक एक्शन को, एक इवेंट को या कंडीशन को जो कि बिगन होता है इन द पास्ट, पास्ट में बिगन हुआ है और कंटिन्यू हुआ है इनटू द प्रेजेंट। फॉर एग्जाम्पल आई और यू हैव बीन प्लेइंग, ठीक है, मैं और तुम खेल चुके होंगे, he has been playing, ठीक है, she has been playing, वो खेल चुकी होगी। आगे देखते हैं past tense को देख लेते हैं, उसमें भी इसी तरीके से हम past indefinite पढ़ेंगे, then past continuous tense पढ़ेंगे, past perfect tense पढ़ेंगे और past perfect continuous को देखेंगे। past indefinite tense देख लेते हैं, simple past is used to describe an action, an event or condition that occurred in the past. Same like simple present की तरह ये भी एक action है, event है, condition है जो कि past। अब हमने पहले पढ़ा था I play, यहाँ पे I played हो जाएगा, ठीक है, मैं खेलता था, ठीक है, मैंने खेला था या मैं खेलता था, he played, उसने खेला था या उसने खेला या खेला था, ठीक है, सेम। उसके बाद पास्ट कंटिन्यूस जो है वो कंटिन्यूस टेंस को यूज टू डिस्क्राइब एक्शन ऑनगोइंग इन द पास्ट, जिसमें हम देखते हैं कि आई वाज प्लेइंग, शी वाज प्लेइंग, यू वर प्लेइंग, ठीक है, आई वाज प्लेइंग, मैं खेल रहा था, शी वाज प्लेइंग, वो खेल रही थी, यू वर प्लेइंग, तुम खेल रहे थे। देन हम पास्ट परफेक्ट टेंस
उसको देखेंगे. द पास्ट परफेक्ट टेंस इज यूज्ड टू रेफर टू एक्शन दैट टुक प्लेस एंड वर कंप्लीटेड इन द पास्ट. पास्ट परफेक्ट टेंस में हम देखेंगे कि वो रेफर करता है एक एक्शन को जो कि प्लेस मतलब एक्शन हुआ है अभी एंड वर कंप्लीटेड इन द पास्ट और जो पास्ट में कंप्लीट हो चुका है. आई हैव प्लेड, ठीक है, एक एक्शन जो कि हुआ था और कंप्लीट हो चुका था. आई हैड प्लेड मैं खेल चुका था. She had played, वो खेल चुकी थी. इसी तरीके से past perfect continuous tense देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या है. Same is the case. ठीक है, past perfect continuous is used to indicate that a continuing action in the past began before an other past action began or interrupted the first action. For example, I had been playing, मैं खेल चुका हूँगा. She had been playing, वो खेल चुके होंगे. अच्छा जी, फ्यूचर टेंस देखते हैं कि होगा, ठीक है, हो चुका, सॉरी, होगा, हो रहा होगा, हो चुका होगा और हुआ होगा. ठीक है, ये सारे फ्यूचर के एस्पेक्ट्स हैं. फ्यूचर इन टेंस, फ्यूचर टेंस इनडेफिनिट टेंस में देख लेते हैं. द सिंपल फ्यूचर इज यूज्ड टू रेफर टू द एक्शन दैट विल टेक प्लेस After the action of speaking or writing, ठीक है, जो कि take place होता है जब action, act of speaking or writing के बाद, यानी कि हो चुका होगा. जैसे I shall play, मैं खेलूंगा. ठीक है, he will play, वो खेलेगी. तो ये क्या है, future, यानी कि मुस्तकबिल की बात हो रही है. उसके बाद है future continuous tense में देख लेते हैं कि future continuous tense is used to describe action ongoing in the future. डिस्क्राइब करता है एक्शंस को ऑन गोइंग इन फ्यूचर को. फ्यूचर प्रोग्रेसिव जो है वो यूज होता है टू रेफर टू कंटिन्यूइंग एक्शन दैट विल अकर इन द फ्यूचर. जो रेफर करता है एक एक्शन को जो कि फ्यूचर में होगा. फॉर एग्जांपल, आई शैल बी प्लेइंग, शी विल बी प्लेइंग. नेक्स्ट उसमें है फ्यूचर परफेक्ट टेंस. द फ्यूचर परफेक्ट इज यूज्ड टू रेफर टू एन एक्शन दैट विल बी कंप्लीटेड सम टाइम इन द फ्यूचर बिफोर एन अदर एक्शन टेक्स. फ्यूचर परफेक्ट जो है वो यूज होता है टू रेफर टू एन एक्शन जो कि कंप्लीटेड होता है सम टाइम इन फ्यूचर बिफोर एन एक्शन टेक्स प्लेस. फॉर एग्जांपल, आई शैल हैव प्लेड, मैं खेल चुका हूँगा. शी विल हैव प्लेड, वो खेल चुकी होगी. तो ये हो गया जो नाम हमारा फ्यूचर टेंस. उसके बाद फ्यूचर परफेक्ट टेंस में एक टाइम जो है उसको इंडिकेट किया जाता है. जैसे आई शैल हैव बीन प्लेइंग, शी विल हैव बीन, ठीक है, वो खेल रही होगी. ठीक है, या वो मतलब उस वक्त में ही हैव बीन प्लेइंग, ठीक है, वो खेल चुकी होगी, या वो एक टाइम में ही हैव बीन प्लेइंग. ठीक है, तो इसको हम फ्यूचर में जो है वो देखते हैं. अब इसमें जो है एग्जांपल्स हैं इन्हीं टेंसेस की जो हमने अभी पढ़े हैं. लाइक प्रेजेंट में सिंपल फॉर्म में देख लेते हैं, आई प्ले. इसी को जब हम पास्ट में कन्वर्ट करते हैं तो आई प्लेड, और फ्यूचर में आई शैल प्ले. ठीक है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. ये जब आप रखेंगे अपने टेंसेस को, हम ट्रांसलेट करेंगे, तो इस चार्ट को जरूर आज आपने अपने नोटबुक्स में लिख लेना है और इसके पॉइंट्स में लिख लीजिएगा. क्योंकि देखिए बेटा, आप मेरा मकसद यहाँ पे ये नहीं है कि मैं आपको जस्ट ट्रांसलेशन कराऊँ. जब आप जाएंगे ना किसी इंटरव्यू के लिए तो आपसे वहां पे पूछा जाएगा. स्टूडेंट्स को यही पता नहीं होता व्हाट आर टेंसेस एंड व्हाट आर एस्पेक्ट्स. ये जो टेंसेस हैं प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर और ये इनके एस्पेक्ट्स, हर टेंस के चार एस्पेक्ट्स होते हैं. ठीक है, एवरी टेंस डिपेंड्स ऑन द फोर एस्पेक्ट्स, और ये आपको पता होना चाहिए. और फिर ये जो है डिपेंड करते हैं, और ये एस्पेक्ट्स किस पे डिपेंड करते हैं, फॉर्म ऑफ वर्ब पे डिपेंड करते हैं. कि वर्ब की फॉर्म अगर प्रेजेंट में है तो वो प्रेजेंट टेंस होगा, अगर वर्ब की फॉर्म पास्ट में है तो पास्ट होगा, फ्यूचर है तो फ्यूचर होगा, कंटिन्यूज है तो कंटिन्यूज होगा. तो सिंपल फॉर्म में आई प्ले, पास्ट में आई प्लेड, आई शैल प्ले. ठीक है, सिंपल प्रेजेंट टेंस, सिंपल पास्ट टेंस एंड सिंपल फ्यूचर टेंस. फिर प्रोग्रेसिव फॉर्म देख लेते हैं जिसको हम कंटिन्यूज टेंस कहते हैं. आई एम प्लेइंग, ठीक है, आई वॉज प्लेइंग, था कर देते हैं तो आई वॉज प्लेइंग. और फ्यूचर में आई शैल बी प्लेइंग. उसके बाद परफेक्ट फॉर्म्स में देखते हैं, I have played, ठीक है, I had played, I shall have played. ठीक है, मैं खेल चुका हूँ, मैं खेल चुका था, मैं खेल चुका हूँ.
परफेक्ट प्रोग्रेसिव में देखते हैं, आई हैव बीन प्लेइंग, आई हैड बीन प्लेइंग, आई शैल हैव बीन प्लेइंग। ठीक है, ये बेटा आज का आपका लेसन था, दैट हैज बीन एंडेड। ये आपकी एक कोर्स आउटलाइन है जो आज आपको बताई गई है, जो कि ये पूरे टेंसेस के कोर्स में आपको बताई जाएगी। दैट इज नॉट द मेन, आप लोगों को जस्ट एक बताना था कि हम इस कोर्स में पढ़ने क्या जा रहे हैं। सबसे पहले टेंसेस में आपका आ जाता है यूज ऑफ एस एंड ई एस। ठीक है, एस और ई एस कहाँ, जो कि हमारा प्रेजेंट से बिलोंग करता है। उसके बाद जो है प्रेजेंट में ही हमारा आ जाता है यूज ऑफ एम, वॉज एंड वर्ब। ठीक है, फिर हम यूज ऑफ हैव हैड पढ़ेंगे। ठीक है, और उसके साथ फिर हमारा नेक्स्ट जो लेसन स्टार्ट होगा वो प्रेजेंट टेंस स्टार्ट होगा, जिसमें हम सिंपल फॉर्म्स पढ़ेंगे, प्रोग्रेसिव फॉर्म पढ़ेंगे, परफेक्ट फॉर्म पढ़ेंगे एंड परफेक्ट कंटिन्यूअस पढ़ेंगे। इसी तरह पास्ट में हम देखेंगे सिंपल फॉर्म, प्रोग्रेसिव फॉर्म, परफेक्ट फॉर्म एंड परफेक्ट प्रोग्रेसिव। और फ्यूचर में फिर हम पढ़ेंगे सिंपल फॉर्म, प्रोग्रेसिव फॉर्म, परफेक्ट फॉर्म एंड परफेक्ट प्रोग्रेसिव। हम लोग जब इंटरव्यू के लिए जाते हैं या कहीं पे भी, अगर आपने इवन आज अपने बच्चों को भी कुछ बताना, आपके बच्चे पता आपसे क्या पूछेंगे, मामा एडजेक्टिव्स क्या होते हैं, एडवर्ब्स क्या होते हैं, नाउन्स क्या होते हैं, ये सब हमारा प्रैक्टिकल ग्रामर में आ जाता है। अभी मैं आपको टेंसेस करवा रही हूँ, लेवल वन हमारा कम्प्लीट हो जाए देन आई विल स्टार्ट द प्रैक्टिकल ग्रामर। ठीक है, तो वो सारी चीजें हमारी प्रैक्टिकल ग्रामर में आती है कि प्रैक्टिकल ग्रामर क्या होती है, उसमें आपकी नाउन्स, क्लॉज, एडजेक्टिव्स, एडवर्ब, दिस एंड दैट, इस तरह के क्वेश्चंस नॉर्मली आजकल जब माएं बैठती हैं अपने बच्चों को कराने के लिए तो इस तरह के आते हैं। आज के बच्चों को ट्रांसलेशन नहीं कराई जाती। आज के, कल हम लोगों ने जिस दौर में इंग्लिश लिटरेचर की थी, तो सॉरी इंग्लिश पढ़ी थी, तो हमें टेंसेस कराए जाते थे, हमें तो बताया जाता था ता है, ती है, ते है, तो जी ये सिंपल टेंस है। ठीक है, रहा है, रही है, रहे हैं, तो ये जी कंटिन्यूस है। आज के दौर में बच्चे को ये नहीं बताया जाता। आज के बच्चे को कहा जाता है आई डैश प्लेन, बताएं इसमें वॉज आएगा कि वर्ड आएगा। ठीक है, तो यू हैव टू फिल इन द ब्लैंक्स। तो बेटा मैं यही कोशिश करूंगी कि हम आज के दौर के हिसाब से पढ़ें। आपको नॉर्मल टेंसेस हर कोई करवा देगा, इस तरीके से अगर आप टेंसेस करेंगे तो उससे आपकी वोकैबुलरी भी एनहांस होगी, जो बेसिक मेरा मकसद है। और दूसरा जो है, जो आज के दौर के हिसाब से अगर आपसे कुछ कोई कुछ पूछेगा ना, नॉर्मली हमें ये पता ही नहीं था, मैट्रिक करने के बाद भी नहीं पता था, ये कवर ही नहीं था, मुझे कंफर्म ही नहीं था व्हाट आर एडजेक्टिव्स, एडवर्ब्स, दिस एंड दैट, ये मैंने अपने बच्चों को पढ़ा पढ़ा के सीखा। ठीक है, तो हम फिर वो प्रैक्टिकल ग्रामर में ये सारी चीजें लेके आएंगे, जिसमें हम फिल इन द ब्लैंक्स, और टास्किंग हमने कुछ शो नहीं करनी कि आपने खाली ट्रांसलेशन करनी, ट्रांसलेशन भी हम करेंगे, लेकिन वी विल, मैं आपको कुछ वर्कशीट्स दूंगी, आपने वो सॉल्व करनी होगी, उसके हिसाब से आपके मार्क्स लगेंगे और जो भी आपके ग्रुप के अंदर टॉप करेगा उसको सर्टिफिकेट मिलेगा ऑफ बीइंग द टॉपर। ठीक है, स्पेशल सर्टिफिकेट जारी बात है उसका बनेगा और बाकियों के नॉर्मली बनेंगे। तो इस तरीके से ये है कि जो इन थ्री लेवल्स को कंप्लीट करेगा तो फिर उसको ये, स्पेशली टू लेवल्स भी अगर आप कंप्लीट करते हैं तो आपको वो सर्टिफिकेट दिए जाएंगे। तो इट मीन्स कि आपका वो जो ग्रामर वाला टास्क है वो कम्प्लीट हो जाएगा फर्स्ट टू लेवल्स में। फर्स्ट लेवल इज टेंसेस, सेकेंड लेवल इज प्रैक्टिकल ग्रामर एंड थर्ड लेवल इज आवर अमेरिकन एक्सेंट। अमेरिकन एक्सेंट में हम कोशिश करेंगे प्रोनाउंस करने की उन वर्ड्स को जो हमने थ्रू टेंसेस सीखा है, और फिर हम उसको बोलने की कोशिश करेंगे। और प्रैक्टिकल ग्रामर में हम कोशिश करते हैं कि हम सेल्फ राइटिंग पे भी आ जाते हैं। लाइक आपको कोई पैराग्राफ दिया जाता है और आपको उस पर लिखना होता है, कोई टॉपिक होता है और आपको उस पर लिखना होता है, लेकिन उससे पहले हम सारा यूज उसका लिख लेंगे एंड देन वी विल गो फॉर इट। ठीक है, तो ये आपका ओवरऑल टास्क है। अब यहाँ तक अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो